कप सिरप जबत दुई अटक कंटाबांज अंचल घटना सामना को आसी चोरा चालाण बेले विपुल परिमाण कप सिरप जबत होती तुरईकेला अंचल ट्रक सहित कप सिरप जबत करिछि पुलिस। ट्रक बाहर कराई रखा समय पुलिस चढ़ाऊ कर 10,000 रु ऊर्ध्व बोतल कप सिरप जबत होती दुई जन को पुलिस अटक रखी। अधिक सूचना पश्चिम ओडिशा ब्यूरो चीफ मनोरंजन जोशी आम सहित सीधासख फोन लाइन जोड़ी होती। मनोरंजन कप सिरप को मेडिसिन व्यवहार करने ना चोरा चालाण करा निशा व्यवहार करने देखो सुनंदन आपंकर मन थी जो डीआईजी हिमांशु लाल थे उत्तरांचल डीआईजी से गोटे ट्वीट करते पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप कला बजारी को रोका न ये आगामी दिन में पंजाब हम तो से दिन ठू पुलिस तत्पर होता किसी दिन धरिकी कप सिरप बेपारी मानक अरेस्ट करके जेल पठाइला किंतु एबे कप सिरप बेपारी तत्पर अच्छा। गत काली राति रे कौन सूत्रु पुलिस खबर पाई तुरईकेला गोटे ट्रक बोझे कि कप सिरप अनलोड होची से समय कंटाबांजी पुलिस चढ़ाऊ करथिला। जदियो वर्तमान एक्जाक्ट संख्या कही नहीं नंबर कही नहीं पुलिस किंतु जहाँ अनुमान करा जाउची पाखापाखी 100 पेटी कप सिरप जबत कराई जार 15,000 बोतल है अनुमानिक मूल्य तो लक्षाधिक है एने पुलिस कौन सूचना दे नहीं किंतु ट्रक को जबत करने सहित दुई जन को अटक रखी एवं जेते गिरफ कले कप सिरप बेपारी माने सक्रिय रही मझे पुलिस चेष्टा करुला कि कप सिरप व्यवसायी संपत्ति बेजाप्त करने किंतु तापर कार्यानुष्ठान है ना जदिओ जेल जाऊँच जेल पर बेल पाँच पुणी सक्रिय रोच बेआईन कप सिरप करने एवं जहाँ सूचना मिली रायपुर किंबा बेंगलोर को पठेवाई ये योजना चलीला अनलोड होता रिपैकिंग होगी बेंगलोर किंबा रायपुर पठेबार योजना होता। वर्तमान दुई जन को अटक रखी कंटाबांजी पुलिस जेरा करुच्ची ट्रक को जबत करी। ये कौन पूरा एकदम गोटे बड़ रैकेट ही चली जो बड़ चेन अच्छी बहुत लोग संश्लिष्ट अच्छा। देखो सुनंदन ये पूरा रैकेट पूर्व ओडिशा रु पश्चिम ओडिशा एवं छत्तीसगढ़ रैपुर पर्यंत ये रैकेट लंबी थाए केते कटक भुवनेश्वर कप सिरप आसता तो आउ केते रायपुर आसता तापर पश्चिम ओडिशा रे डिस्ट्रीब्यूशन होता है पूरा गोटे बेआईन सिंडिकेट काम करे एवं अनेक युवगोष्ठी सक्रिय अच्छा। जदिओ पुलिस मझी मझी चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कप सिरप जबत करे किंतु एठी बेपार अटकीबार ना नौनी बेआईन कप सिरप बेपार बस जबरदस्त चलती किंतु गतकाली राति रे बलांगीर पुलिस को गोटे बड़ सफलता मिली पाखापाखी 15,000 बोतल कप सिरप जबत करी दुई जन को अटक रखी एवं छानबीन आरंभ होती किंतु पुलिस ए नहीं कौन सुचना वर्तमान सुधा देना। बहुत धन्यवाद। पश्चिम ओडिशा ब्यूरो चीफ मनोरंजन जोशी आम सहित सीधासख फोन लाइन जोड़ी बाबद अधिक सूचना देते पाखापाखि 10,000 ରୁ 15,000 जहाँ कहुच्छी अधिका कप सिरप बोतल जबत कर घटना दुई जन अटक भी रही।